नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप देख रहे हो उत्तराखंड ज्ञान। तो आज हम बात करने वाले हैं दोस्तों यूके ट्रिपल एससी के नए नोटिशन की। यहाँ जो है यूके ट्रिपल एससी ने दोस्तों 3 नोटिशन निकाले हैं 13 तारीख को। तो दोस्तों फटाफट से देख लेते हैं पूरे नोटिशन। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यहाँ स्नातक स्तरीय परीक्षा के जो टाइपिंग टेस्ट है उसके प्रवेश पत्र आ चुके हैं। तो दोस्तों सबसे पहला जो नोटिशन है, स्नातक वैज्ञानिक परीक्षा के टंकण परीक्षा यानी टाइपिंग टेस्ट के जो प्रवेश पत्र हैं दोस्तों वो आ चुके हैं। यदि आपने दोस्तों इसका फॉर्म भरा था तो आप देख लीजिएगा और अपने एडमिट कार्ड डाउनलोड करें और देखें कि कहाँ आपका टाइपिंग जो टेस्ट है कौन सी विद्यालय में या लेबोरेटरी में है। तो दोस्तों यहाँ जो है आपका टाइपिंग टेस्ट होने वाला है। वहीं दोस्तों देख लेते हैं जो सेकंड पर है, स्नातक वैज्ञानिक परीक्षा के टंकण परीक्षा टाइपिंग टेस्ट में प्रवेश पत्र की जो जाँच करने के लिए यहाँ आप क्लिक कर सकते हैं कि कहाँ आपका एग्ज़ाम सेंटर पड़ रहा है और किस तरह से आपको जाना है, कौन से दिन पड़ रहा है, तो सब इसमें यहाँ आपको मिलेगा। वहीं दोस्तों स्नातक वैज्ञानिक परीक्षा के लिए प्रांतीय जिलावार पदों की स्थिति और टंकण परीक्षा का अवलोकन करने के लिए यहाँ आपको क्लिक करना है। तो दोस्तों 3 सेम दोस्तों यहाँ जो है टाइपिंग टेस्ट के लिए आए हुए हैं। तो दोस्तों इनमें से एक हम देखने वाले हैं जो बड़ा नोटिशन है, बाकी की दोस्तों आप देख सकते हैं। यहाँ दोस्तों नोटिशन का मतलब ये होता है कि जो हम वीडियो बनाते हैं आपको बस इन्फॉर्मेशन पता लग जाए कि कौन सी साइट पर क्या चल रहा है। बाकी दोस्तों आप अपनी रुचि के अनुसार यहाँ जो है नोटिशन चेक करते हैं। तो दोस्तों प्लीज़ इसमें यूके ट्रिपल एससी में 3 नोटिशन आ चुके हैं, तो यहाँ ज़रूर चेक करें। यदि आपने इसका फॉर्म भरा है और टाइपिंग टेस्ट है आपका तो आप ज़रूर यहाँ चेक करें। तो दोस्तों देख लेते हैं फटाफट से पूरा नोटिशन कि किस तरह से यहाँ जो है टाइपिंग टेस्ट होने वाला है। तो दोस्तों जैसा कि आप इसमें पर देख पा रहे हैं यूके ट्रिपल एससी का 13 सितंबर का दोस्तों ये नोटिशन है और इसमें लिखा गया है कि जो स्नातक स्तरीय परीक्षा हुई है, जैसे बात करें कुछ पदों में दोस्तों टाइपिंग टेस्ट है, तो यहाँ आपको चेक करना है। यदि आपने दोस्तों टाइपिंग टेस्ट का भी दोस्तों पद भरा था तो आपके लिए जरूरी सूचना। दोस्तों जैसा कि आप इसमें पर देख पा रहे हैं, उत्तराखंड अधिनियम सेवा चयन आयोग ने 13 सितंबर को ये नोटिशन जारी किया है, जिसमें दोस्तों यहाँ पद दिखाए हुए हैं कौन कौन से दोस्तों पदों में टाइपिंग टेस्ट है और उसी के संबंध में दोस्तों ये नोटिशन है। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं 31 सितंबर 2023 को आयोजित की गई थी दोस्तों ये परीक्षा और यहाँ जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो हुआ है 19/6/2024 से 24/6/2024 तक आयोग कार्यालय में किया गया था। और दोस्तों जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, अभिलेख सत्यापन एवं अभ्यर्थियों से प्राप्त वैधता के उपरांत विज्ञापन में विज्ञापित सहायक अल्पसंख्यक कल्याण अधिकारी रीडर मुस्लिम सहायक समीक्षा अधिकारी उत्तराखंड सूचना आयोग कार्यालय सहायक तृतीय उत्तराखंड जल विद्युत निगम लिमिटेड कार्यालय सहायक तृतीय कॉर्पोरेशन लिमिटेड पावर ट्रांसमिशन कॉर्पोरेशन ऑफ उत्तराखंड लिमिटेड। तो दोस्तों यहाँ जो है कुल जो अभ्यर्थियों की टंकण परीक्षा दिनांक 18/2009 से 24/9/2024 तक परीक्षा केंद्र दोस्तों इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट एग्रेसी यानी ITDA यहाँ सादरा रोड IT पार्क देहरादून में संचालित की जाएगी। तो दोस्तों यहाँ जो है 1.4 के अनुपात में यहाँ दोस्तों अभ्यर्थी बुलाए गए हैं। एक और नोटिशन आ चुका है कि टाइपिंग टेस्ट के लिए और तो दोस्तों यहाँ जो है 18 से 24 तारीख तक आपका जो टाइपिंग नोटिशन जारी हो चुका है यूके ट्रिपल एससी की तरफ से। तो दोस्तों इन तीनों नोटिशन को आपको जरूर चेक करना है। यदि आपके काम की खबर है तो जरूर पढ़ें और आगे का प्रोसेस जानने के लिए दोस्तों यूके ट्रिपल एससी पर नज़र रखें। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी, वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, मैं आपको लेटेस्ट नोटिशन दे सकूँ चैनल के माध्यम से। तो मिलते हैं दोस्तों ऐसी लेटेस्ट जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय दोस्तों।